देखो हमारे गांव में बहुत बारिश हो रहा है। मूसलाधार बारिश हो रहा है भड़गांव में। देखो ये हमारा दुकान का पीछे तालाब है। बहुत मूसलाधार बारिश हो रहा है। आप देख सकते हो कितना बारिश हो रहा है। तो बहुत बारिश हो रहा है भड़गांव में। तालाब भरने वाला आ गया है।